हे दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज आ रखे हम मिट्टी के लिए। ये है लाल मिट्टी, जिससे कि किचन को घसा जाता है, पूरे किचन में लेप लगाया जाता है मिट्टी का। और एकदम नेचुरल लाल मिट्टी है, इसमें चूने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इससे हमारा मकान की इससे हमारा कमरा एकदम लाल चूने की तरह चमकता है, जो कि बहुत सुंदर लगता है। और इसकी खुशबू आती है, बहुत सुंदर खुशबू आती है। अभी मेरे सासू जी इस मिट्टी को निकाल रही हैं नीचे से, कुटले से, खरना मतलब।